कोई बात नहीं सर, चलना दो। And that's Tilak Soni, the leader of the group and the most excited. Yes, I'm definitely very excited to be here with all the 31 members of the snowstorm group. आज हमारे पास एक्चुअली चेतावनी भी थी कि थोड़ा स्नोस्टॉर्म होने वाला है, मगर फिर भी हमने डीएम साहब से स्पेशल परमिशन ली थी। उन्होंने हमारा फ्लैग ऑफ किया था येस्टरडे मॉर्निंग, और एज पर द फोरकास्ट एग्जैक्टली वी फाउंड द स्नो एंड स्नोफॉल। और बट थैंक गॉड हम लोग सब लोग सही सलामत यहाँ पे आराम से पहुँच गए हैं। और अभी आप जिस तरह देख सकते हो, आप ये देख सकते हैं कि बाइक की सीट के ऊपर, टैंक के ऊपर, वाइपर के ऊपर, हर जगह पे सिर्फ बर्फ ही हमें नज़र आ रही है। तो थोड़ा सा एफर्ट्स रहेगा, अभी थोड़ी सी हम ट्रेनिंग देंगे कि अब बाइक को इस कंडीशन में कैसे स्टार्ट करना है। अब हमारा मेन टारगेट अब ये रहेगा, क्योंकि जब तक बाइक स्टार्ट नहीं होगी हम आगे की एक्टिविटीज़ नहीं कर पाएंगे जो हमें दिन के अंदर एक्टिविटीज़ करनी है। हमें एक्सट्रीम वेदर राइडिंग ट्रेनिंग देनी है, सर्वाइवल स्किल देना है। तो उसके लिए सबसे पहले अब हम बाइक स्टार्ट कराएंगे। तो अगला वीडियो बाइक स्टार्ट कीजिए। Yes, Lajit, keep going. Shabazz, partial throttle. Throttle gentle rock the vehicle and then. आगे पीछे हल्का आगे पीछे करो। वेरी गुड, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया, गुड। ब्रेक यूज मत करना, गुड।